हेलो भाई, एक दिक्कत हो रही है। हाँ लाडले, क्या दिक्कत होगी? मेरे दोस्त को पीजी ना मिल रहा, तेरे आले में शिफ्ट हो जाएगा के? अच्छा रे, चाल आजा उसने लेके पीजी पे ही करवा दे शिफ्ट। ठीक से भाई, मैं आ रहा हूँ राज कोलिविंग पीजी पे ही। लाडले, अब यो तेरा रूम्स है। अब तू बढ़िया फैसिलिटीज का मजा ले राज कोलिविंग पीजी में।